गाइस ये सुपर जनरल का स्प्लिट एसी है और इसका सारा डिटेल्स यहाँ है। ठीक है, 410 का है यूनिट। इसमें कस्टमर का कंप्लेन है कि साउंड आ रहा है। देखने से तो लग रहा है कि ब्लेड इसमें रगड़ रहा है, लेकिन हम लोग खोलेंगे, खोल के इसको चेक करेंगे इसमें एक्चुअली प्रॉब्लम है क्या। ब्लेड अगर डैमेज हो गया है या मोटर अगर डैमेज हो गया है हम लोग चेक करेंगे। अभी हम लोग इसको चला रहे हैं, चला के चेक करेंगे कि सही में प्रॉब्लम क्या है, उसके बाद बताते हैं। ठीक है गाइस, ये है सऊदी रियाद। देखिए ये थोड़ा आप लोगों को लोकेशन भी दिखा दे रहे हैं कैसा है। हाँ सही में देखिए ये साउंड आ रहा है। ठीक है, इसमें जो प्रॉब्लम है देखिए, ये जो है ना, इसका लॉक नट रिमूव हो गया है, इसलिए ब्लेड खुल गया है। उसके बाद इसमें साउंड आ रहा है, ये आगे फ्रंट ग्रिल में टकरा रही है, उसके बाद साउंड आ रहा है। ठीक है, अभी इसको हम लगा देंगे, लगा कर चलाएंगे। ये अभी इसको बढ़िया से टाइट कर दिए हैं। मोटर में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस ये लूज़ होके बाहर निकल गया था और टकरा रहा था आपको फ्रंट ग्रिल में। अभी चलाएंगे इसको। हाँ अभी हम इसको चालू करेंगे, सब फिटिंग हो गया है। चालू करके हम चेक करेंगे कि अब तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं, अब तो प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, क्योंकि उसका नट उसका लूज़ होके गिर गया था, इसलिए वो फ्रंट ग्रिल पे टकरा रहा था। ठीक है, चालू करेंगे अब हम इसको। सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसी तरह और वीडियो आपको मिलेगा। बहुत सारा एसी का वीडियो हम डालते हैं, जैसे टावर एसी है, चिलर है, सब का भी मैं डालता हूँ, मतलब डालूँगा। ठीक है, जैसे जैसे प्रॉब्लम होगा वैसे वैसे, क्योंकि चैनल अभी नया है, चैनल ऐसे पुराना है, वीडियो में डालता नहीं था, लेकिन अभी मैं वीडियो डाल रहा हूँ कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिसको मालूम नहीं है बहुत सारा चीज़। और अभी तो ऐसा ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है कि हम लोग पुराना टेक्नीशियन हो के भी दिमाग काम नहीं करता कि इसको करना क्या है। तो ऐसे बने रहिए, जो ऐसा ऐसा वीडियो आपको मिलेगा मेरे चैनल पे। कोई वीडियो ऐसा होगा, जैसे हम एसी का मैंने पहले वीडियो डाला था, इसका वीडियो आपको नहीं मिलेगा यूट्यूब में, आप चेक कर लो, नहीं मिलेगा। मिलेगा भी तो ऐसा मिलेगा जैसे अभी मैंने डाला है ना, पंखा प्लेट ख़राब है, मोटर ख़राब है, ऐसा मिलेगा। जो टिपिकल प्रॉब्लम है हम एसी का आपको नहीं मिलेगा। ठीक है, और वो मेरे चैनल पे मिलेगा। ठीक है ना, इसलिए सब्सक्राइब कर लीजिए, अच्छा रहेगा, आपको मिल जाएगा प्रॉब्लम का सलूशन। हाँ गाइस देखिए, केस चालू हो गया है, नॉर्मल है। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, ओके।